हाय दोस्तों, आज मैं आपके लिए 7570 की अनबॉक्सिंग करूंगा जो कि डेल का प्रोडक्ट है 7570 जो कि हाल ही में रिसेंटली लॉन्च हुआ है। और इसमें आपको ग्राफिक कार्ड जो है 4GB ग्राफिक कार्ड के साथ में आ रहा है NVIDIA। तो चलिए चलते मैं आज इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा देता हूँ कि इस बॉक्स के कंटेंट में आपको क्या क्या मिलता है। तो आप देख सकते हो, तो यहाँ पे सील लगा हुआ है जो कि डेल से ही आता है। उसके खोल लेते हैं। सेफ्टी के लिए आपको यहाँ पे ये मिलता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको मिल रहा है सिलिका जेल। इसके बाद में यहाँ पे आ रहा है अडेप्टर जो कि 65 वाट का होना चाहिए। 65 वाट का अडेप्टर है, आप देख सकते हो। इसके बाद में हमें यहाँ पे मिलती है एक पावर केबल, और फिर आखिर में आता है डेल का 7570 लैपटॉप। तो चलिए मैं इसे बाजू में कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आ रहा है ये लैपटॉप डेल इंस्पिरॉन 7570। लोगो देख सकते हो आप, इसका मेटेलिक का लोगो है जो कि चमक रहा है। इसके बाद में इसकी जो बॉडी की बात करते हैं, तो बॉडी जो है एल्यूमिनियम फिनिशिंग बॉडी है, पूरा एल्यूमिनियम है, नीचे में भी ऊपर में भी, ठीक है। तो रफ एंड टफ आप यूज़ कर सकते हो इसको। फिर उसके बाद में जो डिज़ाइन है काफ़ी स्लिक है, देख सकते हो, स्लिक डिज़ाइन है और लाइट वेट मशीन है। 15.6 इंचेस में अभी तक कल आया हुआ लाइट वेट मशीन है ये। तो चलिए चलते हैं, मैं इनसाइड का पोर्शन भी आपको दिखा देता हूँ। इसमें इनसाइड का पोर्शन कैसे आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो IPS LED डिस्प्ले है ग्लेयर स्क्रीन के साथ। उसके बाद में यहाँ पे आपको कीबोर्ड जो आ रहा है चिकलेट कीबोर्ड है, आइसोलेटेड चिकलेट कीबोर्ड है, ठीक है। लार्ज टच पैड मिल रहा है इसमें आपको, जो कि आप स्मूथली वर्क कर सकते हो। उसमें आपको स्मॉल टच पैड मिलता था, यहाँ पे इतना ही टच पैड आता था। अभी जो है थोड़ा सा लार्ज टच पैड कर दिए है, पाम रेस्ट के लिए एक्स्ट्रा स्पेस दे दिया है। उसके बाद में हम बात करते हैं इसके पोर्ट्स की। तो पोर्ट्स जो है इसमें आपको पोर्ट्स आ रहे हैं, एक कार्ड रीडर का पोर्ट है, यहाँ पे आपको USB 3.0 का पोर्ट मिल रहा है। उसके बाद में यहाँ पे आपको LAN पोर्ट आ रहा है, आप देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे सेम लैपटॉप नोबल पोर्ट जो कि हर लैपटॉप में आता ही है। उसके बाद में बात करते हैं हम यहाँ के इस तरफ के पोर्ट की। तो यहाँ पे भी आपको 3.0 के 2 USB पोर्ट आ रहे हैं। जो यहाँ पे सेंटर में का USB पोर्ट है दैट इज़ विथ चार्जिंग पोर्ट। आप इसमें चार्ज भी कर सकते हो, जो कि डिवाइस जो भी आप लगाओगे थोड़ा सा फास्ट चार्ज होगा, ठीक है। तो उसके बाद में यहाँ पे आ रहा है आपको HDMI का पोर्ट, और फिर यहाँ पे आ रहा है आपको Type-C पोर्ट, और फिर यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट। तो जो Type-C पोर्ट है मैं इसका फीचर आपको बता देता हूँ। Type-C पोर्ट में आप एक्स्ट्रा अगर आपको 4K का डिस्प्ले देना है तो आप 4K का डिस्प्ले दे सकते हो, प्लस आपको कुछ चार्ज करना है मोबाइल या फिर कोई भी डिवाइस, तो वो आपको थोड़ा सा फास्ट चार्ज होता है, ठीक है। तो इसके बाद में हम बात करते हैं इसके हिंजेस की। यहाँ पे हिंजेस आप देख सकते हो, तो थोड़े से बड़े हिंजेस दिए हैं, जो कि हिंजेस का बहुत से पहले डेल में अगर आप देखते हो पुराने लैपटॉप में, तो हिंजेस के भी बहुत से इश्यूज आते थे। नॉट ओनली डेल, आपको कोई भी ब्रांड में जाते हो अब तो स्मॉल हिंजेस आते हैं। जितना हिंजेस इसमें मिल रहा है उससे करीबन आधा ही आपको हिंजेस आता है, तो उसमें आपको हिंजेस डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे आपको बड़ा हिंजेस दिया है जो कि चांसेस कम हो जाते हैं। बात करते हैं इसके स्क्रीन की। तो यहाँ पे आपको आ रहा है 2 साइडेड बेजल लेस डिस्प्ले। आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों साइड में आपको जो है बेजल लेस डिस्प्ले आ रहा है। फ्रंट की तरफ में जो कैमरा है उसकी बॉर्डर आपको सेम ही दिखाई देगी जो कि स्टैंडर्ड लैपटॉप में आता है। फिर भी ये थोड़ा सा स्लिम किया है मेरे
मैंने जितना गौर किया है इस पर, तो यहाँ पे आपको IR कैमरा भी आता है, जो अभी हाल ही में iPhone X में जो आपको टेक्नोलॉजी मिल रही है फेस रिकग्निशन, वही सेम टेक्नोलॉजी आपको इसमें आ रही है। आप इस पर फेस रिकग्निशन पासवर्ड भी रख सकते हो, जो कि आपका लैपटॉप जो रहेगा वो आपके फेस से अनलॉक हो जाएगा। बात करते हैं इसके एग्जॉस्ट और स्पीकर्स की। तो एग्जॉस्ट आपको जो है यहाँ पे पीछे की तरफ में आपको एग्जॉस्ट आ रहा है, यहाँ पे पीछे की तरफ में आपको एग्जॉस्ट आएगा, जो कि आप इवन बेड पे भी यूज़ करते हो तो यहाँ पे ब्लॉकेज का चांसेस कम हो जाता है, तो लैपटॉप हीटिंग के चांसेस भी कम हो गए बिकॉज ऑफ ये। अभी अगर मेटल बॉडी का है तो इसमें एग्जॉस्ट आपको ब्लॉक नहीं करना है, आप प्लेन सरफेस पे यूज़ कर सकते हो, इवन आप पेड पर भी यूज़ कर सकते हो इसे। उसके बाद में बात करते हैं स्पीकर्स की। तो जो स्पीकर्स हैं, इसमें स्पीकर्स आपको साइड की तरफ में आ रहे हैं, यहाँ पे एक स्पीकर आ रहा है और यहाँ पे एक स्पीकर आ रहा है। अगर आप देखते हो तो बेड पे भी यूज़ करते हो तो जो भी वॉल्यूम रहेगा वो स्प्रेड होगा और आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। मैं इसकी फुल रिव्यू जो है इस डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, या फिर आप यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके वो लिंक पा सकते हो, जो वीडियो रहेगा इसका रिव्यू का, वो आप चेक कर लीजिए। ये रिव्यू का वीडियो मैं अगले 2 दिन में आपको यहाँ पे पब्लिश कर दूँगा, तो आप देख सकोगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो एंड होप यू enjoy this video. If you like this video, please thumbs up and subscribe our channel for more videos and new updates. Thanks for watching दोस्तों. Bye.